के संचालन की जिम्मेदारी निजी हाथों में सौंपे जाने के खिलाफ रेलवे कर्मचारियों ने मोर्चा खोल दिया। झांसी में नॉर्थ सेंट्रल रेलवे मेंस यूनियन के बैनर तले रेल कर्मियों ने रेलवे के निजीकरण का विरोध जताया और आंदोलन का ऐलान किया। डीआरएम कार्यालय पहुंचकर रेल कर्मियों ने केंद्र सरकार को संबोधित करते हुए एक ज्ञापन डीआरएम को सौंपा। एनसीआरएमयू के मंडल अध्यक्ष आरएन यादव ने कहा कि केंद्र सरकार रेल को पूरी तरह से निजी हाथों में देना चाहती है। कर्मचारी इस कदम को स्वीकार नहीं करेंगे। जिस रूट पर रेलवे ने तेजस ट्रेन को चलाया है, उसी रूट पर उतने ही समय में शताब्दी भी सफर तय कर लेती है और उसका किराया तेजस से आधे के बराबर है। केंद्र सरकार के कदम का कर्मचारी विरोध करेंगे और रेलवे को निजी हाथों में नहीं जाने देंगे। आज ये जो नई भारत की सरकार बनी है, वो रेल को बेचने की जो साजिश की जा रही है, रेल को जो प्राइवेटाइजेशन करने की साजिश कर रही है, उसके विरोध में ये आज पूरे भारतीय रेल में प्रदर्शन किया जा रहा है, जिसके चलते झांसी मंडल में भी पूरी झांसी मंडल के सभी कर्मचारी आकर यहाँ पर प्रदर्शन करेंगे और रेल मंत्री के लिखित एक ज्ञापन भी देने का काम करेंगे, जिसमें नई गाड़ियाँ अभी तेजस प्राइवेट गाड़ी चला दी गई, जो प्राइवेट लोग चला रहे हैं, और हमारी जबकि उसी रूट पर हमारी जनशताब्दी और शताब्दी गाड़ी चल रही हैं, जो सेम समय में 6.5 घंटे में 599 किलोमीटर जाती हैं। तेजस का भी वही टाइम में 6.5 घंटे में 599 किलोमीटर जाएगी। लेकिन हमारी जो सरकार रेल चला रही है, उसके किराया और तेजस किराए में दूने का अंतर है। हमारा अगर शताब्दी का किराया शताब्दी का किराया अगर आप देखें तो एसी चेयर कार का 1400 कुछ रुपये है।